أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، سلام الله على بقية الله العظيم. امام حسین علیہ السلام فور عالمی چینل کربلا مقدسہ کے آن لائن ٹرانسمیشن پروگرام معرفت منتظر اجل اللہ تعالی فرجہ الشریف میں آپ کی خدمت میں حاضر ہیں، اور ہمارے بقیہ جتنی بھی ٹرانسمیشنز ہے ان کو آپ ملاحظہ فرما سکتے ہیں جادو ٹی وی، روکو ٹی وی، امیزون فائر ٹی وی اور ایپل ٹی وی کے ذریعے سے. منجی عالم بشریت حضرت امام زمانہ علیہ السلام کے عنوان سے ہماری گفتگو کا سلسلہ جاری ہے، اور اس میں سے ایک مہم چیز جو شاید نواسب کا، شاید کیا بلکہ یقیناً یہ نواسب کا ایک اشکال بھی ہے کہ حضرت امام زمانہ علیہ السلام نے کیوں خوف کی وجہ سے غیبت اختیار کر لی. البتہ اس میں یہ ہے کہ وہ لوگ اس بات کو جس طریقے سے پیش کرتے ہیں وہ یقیناً جس کو کہا جائے کہ شوخی اور مزاح کے انداز میں پیش کرتے ہیں، چونکہ در حقیقت نواسب جو ہوتے ہیں وہ اپنے ناصبیت میں جب آتے ہیں تو نہ وہ کسی حدیث کو مانتے ہیں اور نہ قرآن کو مانتے ہیں. تو آج کل کے دور کے خوارج ہیں، اور یہ فقط نام کے مسلمان ہوتے ہیں اور تسبیحات میں، اور باقی جو ان کی جو حالت ہوتی ہے وہ یقیناً کفار والی حالت ہوتی ہے، اور یہ بڑے وحشی ہوتے ہیں. ان کی جو ہے سب سے جو بڑی چیز ان کی ہے کہ یہ لوگ عقل کو بھی تسلیم نہیں کرتے، عقل کے ساتھ ساتھ حدیث اور قرآن کو بھی فقط زبانی کلام تک یہ لوگ تسلیم کرتے ہیں، وگرنہ ان چیزوں سے ان کی کوئی دلچسپی نہیں ہوتی. تو ان کا ایک اشکال ہے حضرت امام زمانہ علیہ السلام پر اور شیعیان حضرت امام زمانہ علیہ السلام پر، کہ یہ لوگ، جیسے ہمارا عقیدہ ہے کہ حضرت امام زمانہ علیہ السلام نے سامرہ میں غیبت اختیار کر لی، اور غیبت پھر دو طرح کی ہو گئی، غیبت کبرا اور ایک غیبت صغرا. تو غیبت کبرا یا غیبت صغرا، اس میں جو علماء نے ایک چیز لکھی ہے، اس نے کہا کہ اسباب غیبت میں جو چیز لکھی ہے وہ ہے یعنی خوف. خوف، اور جیسے حدیث میں بھی ہے کہ حضرت امام سجاد علیہ السلام کی حدیث میں ہے کہ حضرت کی چھ پیغمبروں والے ایسے علامات ہیں جو چھ پیغمبروں کے وہ علامات حضرت امام مہدی علیہ السلام میں پائے جاتے ہیں، اور اس میں حضرت موسیٰ علیہ السلام ہے کہ انہوں نے خوف کی وجہ سے وہ اپنے وہ علاقے سے جو فرعون ملعون کے دور میں وہ وہاں سے چلے گئے، تو یہ خوف کی ایک حالت تھی تو اس میں وہ چلے گئے. تو اب انہوں نے اس لفظ کو، چونکہ ہمارے علماء نے بھی اسباب غیبت میں ایک چیز جو لکھی ہے وہ لکھی ہے کہ خوف بھی اس میں سے ایک چیز جس کی وجہ سے امام نے غیبت اختیار کر لی، تو انہوں نے اسی سے سوء استفادہ کرتے ہوئے اشکالات برپا کر دیے، اور بہت ساری وہ چیزیں انہوں نے وہاں پہ لے آئے کہ جس کی وجہ سے کوشش کر رہے تھے کہ کسی طریقے سے مومنین کے یا مذاق اڑائی جائے یا جو کمزور مومنین ہیں ان کو گمراہ کیا جائے. تو بہرحال اس میں سے جو مہم چیز ہے وہ ہمیں دیکھنی پڑے گی کہ کیا یہ ہجرت کرنا یا لوگوں کی نظروں سے اوجھل ہونا یا ایک جگہ کو ترک کر دینا، کیا یہ واقعاً خوف ہے یا یہ مشیت الہی ہوتی ہے. اب اسی حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بھی اگر انسان دیکھ لے اور اس کے واقعے کی طرف دقیق اشارہ کر لیں، تو وہ جو دور تھا جس دور میں وہ بچوں کو ذبح کر رہے تھے، بچوں کو مار رہے تھے، اس وجہ سے کہ نجومیوں نے کہہ دیا تھا فرعون کو کہ اگر کوئی ایک ایسا بچہ پیدا ہونے والا ہے جو آ کے آپ کو ختم کر دے گا، آپ کی بادشاہی کو ختم کر لے گا اور اس فرعونیت کو ختم کر لے گا، تو اس امر کے لیے انہوں نے بہت سارے اقدامات کیے، اور اس دور میں جو بھی بچہ پیدا ہوتا تھا اس کو کوشش کرتے تھے کہ قتل کر دیا جائے، اور حتیٰ کوئی بچہ جو جتنے چھوٹے بچے تھے ان کو ماؤں کے گودوں سے اٹھا کے ان کو قتل کر دیا گیا. لیکن اب
यहाँ तक वो तवारीख में ये चीज़ है कि हत्ता मर्द और खातून का आपस में मुजामियत करना और मुबाशरत करना तक ममनू हो गया था, इस हद तक कि कहीं ये बोला ख़तरा ना हो जाए कि वो बच्चा आ जाए, चूंकि नजूमे बड़े दकीक थे, उन्होंने कह दिया था कि इन्हीं दिनों में कोई ऐसा होने वाला है, तो उन्होंने भरपूर यानी जिसको पाबंदी कहते हैं, जिसको बिल्कुल जिसको कहा जाए कि लोगों को उन्होंने हर तरीके से मुमकिन कोशिश कर रहे थे कि लोग अपने ख्वातीन से दूर रहें ताकि वो बच्चा कहीं पैदा ना हो जाए। और फिर बाद में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की विलादत हुई और इन्होंने बड़ी कोशिश की कि अब जिसकी जिनकी विलादतें हुई हैं उनको जाके कत्ल करें, और उस हालात में फिर जाके बच्चे को उन्होंने रख दिया एक संदूक के अंदर उनकी वालदा ने, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की वालदा ने, और जाके दरिया में छोड़ दिया। अब दरिया में खुदा की मशीयत ये थी कि जाहिर सी बात है अगर आप दरिया में कोई चीज़ छोड़ेंगे तो वो तो वापस नहीं आने, दरिया की जो कैफियत है वो सबके सामने आम आइए कि मौजज़ा हो जाए, तो अल्लाह का एक बहुत बड़ा मौजज़ा यहाँ पे रुनुमा हुआ। और हत्ता हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की जो जो पूरी जो ज़िंदगी थी यानी जो बचपन था, वो खुद उस आदमी के महल में जिसने भरपूर यानी ये वो बच्चों को वो कत्ल ही कत्ल कर रहे थे, तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम उसी के खुद के महल में रिहाइश पजीर हुए और पूरा बचपना गुजरा, यहाँ तक कि जवान हुए खुद, ये खुदा की कुदरत। अब जो कत्ल करने का दौर था हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को खुदा बचाते रहे। और ये भी आप यकीन रखें कि अगर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ना भी जाते ना, फिर भी अगर मशीयत इलाही ये होती कि ये हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को हमने बचाना है तो वो वहाँ पर भी बचा सकते थे, इसमें कोई शक नहीं। तो उसके बाद हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने जब गैबत इख्तियार कर ली, यानी जिसको गैबत इस बाने में कि लोगों से गैबत इख्तियार कर ली, और चले गए, बड़ा बहुत ही वसी दास्तान है, और ये दास्तान जिसको कहा जाए कि हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम के पास जाना और ये सारा कुछ। तो अब यहाँ पे सबसे पहली चीज़ यही है कि अब इसमें आप ये देखें कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को क्या खुदा, ये खुदा के ऊपर इश्काल है, क्या खुदा हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को वहाँ नहीं रख सकते थे कि उनको जाना पड़ गया, वतन से दूर जाना पड़ गया। या यही दास्तान हज़रत जनाब ख़तीम मरतबा सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि का कि उन्होंने भी हिजरत इख्तियार कर दी। तो इसके बारे में बहरहाल यही इनकी दलाइल है और ये सुन्नत पहले से होती आ रही है। तो आज के हमारे जो मेहमान हैं जनाब सैयद अली जनाब मौलाना सैयद अबू इफ्तिखार जैदी साहब लखनऊ से हमारे साथ मौजूद है, इंशाल्लाह इनसे गुफ्तगू का सिलसिला जारी रखते हैं। सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह किबला खैरियत व से है इंशाल्लाह। बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह। सबसे पहले तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम मीडिया ग्रुप की तरफ से और तमाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के अराकीन की तरफ से आपके नहायत ही ममनून और मशकूर है कि आपने नहायत ही मसरूफियत के बावजूद तशरीफ़ लाए और मोमिनीन की खिदमत में हाजिर हुए। नहीं, ये हमारे लिए बहुत बड़ी सआदत है कि आपने मुझे मदऊ किया, मैं आपका शुक्रगुजार हूँ। मौला सलामत रखे आपको। जी किबला, सबसे किबला इसमें पहला सवाल हमारा ये है कि दौरे गैबत हाजिर में मोमिनीन की क्या जिम्मेदारियां होनी चाहिए, इस पर अगर आप वजाहत फरमाएं। सबसे पहले तो मैं आपकी खिदमत दर्ज करूं कि इमाम जमाना चूंकि हमारे वक्त के इमाम हैं जी और हमारे जमाने में मौजूद हैं, तो हमें किसी भी उनवान से अपने इमाम को जी भूलना नहीं चाहिए। हर मौके पर, चाहे हमारा कोई खुशी का मौका हो बेशक और चाहे कोई गम का मौका हो, हमें अपने इमाम को याद रखना चाहिए। बेशक चाहे हमारे पास आसानियां हों और चाहे मुसीबतें हों, दोनों ही मौके पर हमें अपने इमाम को याद रखना चाहिए। और ख़ास तौर से उनके लिए जो हमें दुआएं करना चाहिए, जो हमें उलमा ने हमें तफवीज़ फरमाई हैं कि इमाम ज़माना की सलामती के लिए
दुआ भी करें, सदका भी निकालें। और इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम के ज़ुहूर की ताजील के लिए मुसलसल हमें दुआएं करना चाहिए और उनकी नियाबत में हमें सदका निकालना चाहिए। जी। और इसके अलावा सबसे बड़ा जो काम मोमिनीन का है वो हमें गुनाहों से अपने को बचाना चाहिए, महफूज रखना चाहिए, ताकि हम को सच्चा इमाम ज़माना का चाहने वाला कहा जा सके। और जाहिर है कि इमाम का ज़ुहूर भी यकीनी है, मौत का वक्त मुय्यन नहीं है। तो हम जब तक गुनाहों से अपने को महफूज नहीं रखेंगे तो हम अपने इमाम के सामने जाने के लिए कैसे तैयार होंगे। जैसे कि एक ऑफिसर होता है किसी ऑफिस में और हम उसके कारिंदे हैं, तो अगर कोई गलती करते हैं तो हमें जाते हुए उसके सामने डर लगता है कि अरे उसके सामने पड़ जाएंगे तो हमें डांटेगा। तो बस इसी तरह से हमें भी पाक साफ रहना चाहिए, जिस तरह से हम एक दुनिया के ऑफिसर के सामने जी बड़े के सामने जाते हैं, तो इस एहसास के साथ कि कोई गलती ना हो वरना डर लगता है, तो इसी तरह हम अपने इमाम के सामने पाक और पाकीज़ा पेश हों। इसके लिए हमें इस ज़माने में हर मुमकिन कोशिश करना चाहिए। बेशक जी किबला, ये सवाल तो मैंने आपसे तमहीदन बहरहाल पूछ लिया और ताकि मोमिनीन इस्तेफादा कर सकें। असल जो सवाल है वो ज़ाहिर है हमारे पास एक सिलसिला है और वो ये है कि व्हाट्सएप के ज़रिए से मोमिनीन बहुत सारे सवालात हमें भेजते रहते हैं और उसमें से एक सवाल जो कि पहले भी अलबत्ता इसी प्रोग्राम में तकरार हो चुका है लेकिन चूंकि दोबारा से मोमिनीन इस चीज़ पे काफ़ी वो कर रहे हैं, तो किबला आपकी खिदमत में ये सवाल ये है कि इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम की विलादत, इस मौजू पे काफ़ी दफ़ा चूंकि मोमिनीन ये सवाल कर चुके हैं, अगर इस पर आप वजाहत फरमाएं ताकि ये मसला जो है वो मोमिनीन इसे अच्छी तरीके से उनको हिफ्ज़ हो जाए और इस्तेफादा कर सके, इस पर अगर आप वजाहत फरमाएं तो। हाँ, तो विलादत इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम ये तो बिल्कुल वाज़ह है कि 256 हिजरी को वाकई हुई, बेशक है ना जी, और 15वीं शाबान की तो बहुत ही शबे बारात तमाम हुई और ऐन फज्र के वक्त पर आप इस दुनिया में तशरीफ लाए जी। और उस शब जनाब हकीमा खातून जो हमारे 11वें इमाम की पोपी होती हैं जी, थी जनाब इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम की गोया बहन थी, तो उस दिन वो जा रही थी शब में, दिन में आती थी और शाम को चली जाती थी जी। तो लेकिन 14 शाबान को हमारे इमाम ने 11वें इमाम ने अपनी पुपी से कहा कि आज आप तशरीफ ना ले जाइए। सही। तो उनका कि वैसे तो हम जा रहे हैं और रोज जाते हैं, तो आखिर आज ऐसी कौन सी वजह खास है जी। तो कहा कि नरजिस खातून के बदन से एक बेटा पैदा होने वाला है। सुभान। तो उन्होंने फौरन कहा कोई आसार तो मैं देखती नहीं हूँ, तो कहा कि नहीं, नुमाइंदा इलाही इसी तरह से इस दुनिया में आता है कि आसार जाहिर नहीं होते, अल्लाह की ये मसलहत होती है। और फिर ये कि इमाम ज़माना का मामला और ही ज्यादा सख्त था क्योंकि उस दौर के जो बादशाह थे वो कत्ल कर देना चाहते थे, जिस तरह से मूसा अलैहिस्सलाम पैदा नहीं मतलब हुए थे तो कहा गया था कि पैदा होंगे तो हुकूमत खतरे में पड़ जाएगी, तो उसने 70,000 बच्चों को कत्ल करवा दिया, तो बड़ी हिफाजत के साथ अल्लाह ने इनका इंतजाम किया था, लिहाजा एक वजह यह भी थी कि जाहिर नहीं था कुछ। खैर, जनाब हकीमा खातून फरमाती हैं कि हम रुक गए और रात बीतती रही यहाँ तक के काफ़ी देर हो गई, फिर मैंने नमाज शब का आगाज़ किया तो देखा नरजिस खातून भी नमाज शब अदा कर रही हैं, थोड़ी देर के बाद वो अपने बिस्तर पर गई तो तब भी कोई आसार नुमाया नहीं थे, फिर वो लेटी रही तो हल्के से आसार नुमाया हुए, तो अंदर से आवाज़ आई इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम की कि पपी जान आप सूरह नाज़लना की तिलावत फरमाइए, और भी सूरों की बताए, खासतौर अल्लाह की पेट पे हाथ रख के बदन पर आप तिलावत फरमाएं। लिहाजा उन्होंने सूरह नाज़लना की तिलावत शुरू की और उसी के साथ साथ धीरे धीरे फजर का वक्त भी करीब हुआ और थोड़ी देर के बाद एक नूर जनाब नरजिस खातून के हुजरे में मुनव्वर हो गया। सुभान। और
दुनिया में तशरीफ ले आए। अच्छा, एक खास इसमें आपको वजह बताऊं जी कि इसका अगर बात है तारीख देखा जाए सही तो नूर बनता है 256 हिजरी, सही 256 को अगर हम अददी एतबार से देखें तो नून के 50, वो के 6 सही है, जी 50 और हाँ छप्पन 6 नून और हाँ और वो नून वो और फिर नून वो रे रे के 200, तो 256। सुभान तो अल्लाह नूर का जो अदद है जी वही आपकी विलादत के अदद है, यानी 256 हिजरी। सुभान अल्लाह 256 हिजरी आपका जो अदद है जी ये गौर तलब है कि नूर यानी 256 हिजरी यानी नूर, तो आप तो नूर की ही एक कड़ी थे सुभान और अल्लाह आप खुद खुद नूर थे और बेशक अल्लाह ने अपने नूर ही से 14 अनवार को खल किया था। सुभान अल्लाह तो ये भी एक का पहलू है कि बेशक जो हमारे इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम के लिए खास है। बेशक बेशक जी किबला, दूसरा सवाल गैबत कुबरा और गैबत सुगरा, इस पर अगर आप वजाहत फरमाएं। देखिए कि गैबत सुगरा का जमाना जो था जी वो 73 साल तकरीबन होता है, सही यानी 256 हिजरी में आपकी विलादत हुई उसी वक्त से तकरीबन गैबत का जमाना शुरू हो जाता है, सही गैबत सुगरा का। जी और 73 साल तक यानी 329 हिजरी में जी जो आपके आखिरी नायब थे अली मोहम्मद अली इब्ने मोहम्मद समरी, जी ये आपके आखिरी नायब थे, इससे पहले जो नायब थे वो हुसैन इब्ने रौह थे और बेशक उससे पहले जो थे वो मोहम्मद इब्ने उस्मान इब्ने अमरी, जी उस्मान अमरी, और उससे पहले जो थे वो उस्मान इब्ने सईद अमरी थे। तो ये जो चौथे नायब थे जिनका इंतकाल जो हुआ था वो अली बिन मोहम्मद समरी जिन्हें को कहते हैं, जी ये 329 हिजरी में हुआ था। बस इमाम का हुक्म आ गया था कि बस अब तो अपने बाद किसी को मुय्यन न करना, लिहाजा वहीं से गैबत कुबरा का दौर शुरू हो जाता है। तो गैबत सुगरा में यह था कि इमाम का जो भी पैगाम होता था वो इनके जरिए से खुम्स ज़कात इस तरह की चीज़ें या इमाम से सवालात, तो इन लोगों के जरिए से होते थे और इमाम तक ये लोग बजाते खुद पहुंचते थे जी और पहुंच के इमाम से मसाइल दरियाफ्त करके अपने राजेईन को बता देते थे। जी और ये बहुत मुश्किल ज़माना नहीं था, बहरहाल किसी सूरत से लोग मोमिनीन का की पहुंच हो जाती थी इन लोगों तक, बेशक लेकिन इनका ज़माना सिर्फ 73 साल ही रहा। 73 साल के बाद फिर इमाम के कुछ नायब ऐसे ही कुछ वकला टाइप के थे, मसलन मिसाल के तौर पे इस वक्त जैसे मरजाए तकलीद होता है उसका कोई वकील होता है लखनऊ में या मसलन पाकिस्तान में कराची में या दूसरे शहरों में, तो इस तरह के कुछ वकला के नाम तारीखों में मिलते हैं जो धीरे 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 ये सिलसिला चलता रहा। फिर वो शेख सदूक के बाद फिर वो मरजईयत का सिलसिला फिर तकलीद का सिलसिला इस तरह से शुरू हुआ। तो आज भी माशाल्लाह बिहम्दिल्लाह बहुत से मराजी हैं जिनकी तकलीद हो रही है, जैसे आयतुल्ला सिस्तानी साहब मरजाए तकलीद कुल हैं तकरीबन पूरी दुनिया में, उनकी तकलीद हो रही है 80-85%, और उनके जो नायब हैं वो इस तरह के काम अंजाम दे रहे हैं कि खुम्सो ज़कात लेते हैं, मसाइल दरियाफ्त लोग करते हैं उनसे। तो ये सिलसिला गैबत कुबरा के ज़माने में चल रहा है, मगर गैबत कुबरा में हमारी जिम्मेदारी बहुत है, जी हमारी जिम्मेदारी बेपनाह है कि हम गैबत कुबरा में अपने को, ये बहुत अच्छा मौका है कि हम इन बातों को प्रेफरेंस दें, अहमियत दें, कि जिससे हमारे इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम की जो खुशनूदी का बायस होता है बेशक, और उन बातों से हमें परहेज करना चाहिए जो उनकी नाराज़गी का बायस होता है। और एक रिवायत भी है कि हर शबे जुमा हमारे आमाल इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम की खिदमत में पेश किए जाते हैं बेशक इस गैबत के ज़माने में, गैबत के ज़माने में। और अगर हमारे आमाल अच्छे होते हैं उसमें नमाजें, रोज़ा, तिलावत, नेकियां, सखावत, लोगों को खिलाना, इन्फाक, ये शामिल होता है तो हमारे इमाम मुस्कुराते हैं और दुआएं देते हैं जो रिवायात हैं। जी और अगर हमारे आमाल नागुफ्ता बेह होते हैं, अच्छे नहीं होते हैं, तो फिर हमारे इमाम रोते हैं आंसुओं से और फिर भी
वो हमें बुरा नहीं समझते और हमारे हक में दुआ करते हैं कि अल्लाह इसको तौफीक दे, ये मेरा चाहने वाला है, अल्लाह इसको तौफीक दे। तो इस तरह से हमारे इमाम बहरहाल हमारे ये हमेशा दुआ भी करते हैं और मुश्किलात से बचने के लिए भी दुआ करते हैं और इस तरह से तौफीक इलाही शामिल हो जाए इसके लिए भी दुआ करते हैं। तो हमें भी इस बात का ख्याल रखना चाहिए कि इमाम तो हमारा इस तरह से हमारा साथ दे रहा है और हम खुद इताअत गुजार नहीं हैं। तो गैबत कुबरा बहुत ही अहम ज़माना है, ख़ास तौर से ये इम्तिहान का ज़माना भी है जी हमारे लिए और उलमा के लिए ख़ास तौर से। अब हम तो अपने को तालिम तो नहीं कहते, लेकिन ये कि तालिबे इल्म हैं तो हमारा ज़्यादा फ़र्ज बनता है कि हम इल्म हासिल करके लोगों तक अच्छी बातें पहुँचाएँ ताकि लोग और ख़ास तौर से इमाम ज़माना के बारे में उनका तारुफ कराएँ, इमाम ज़माना का उनकी शख्सियत को रोशनास कराएँ और उनके बारे में ही ज्यादा हमारी गुफ्तगू इस जमाने में हो तो बेहतर है। बेशक जी किबला, अगला सवाल जो है वो शिया मज़हब का चूँकि एक ख़ास अकीदा है और वो है रजअत। तो सवाल अगर कुछ इस तरह कर लूँ तो बेहतर होगा कि रजअत अकीदे रजअत की वजाहत फरमाए और कौन से शख्सियात जहूर के बाद रजअत फरमाएंगे, इस पर अगर आप मोमिनीन के लिए वजाहत फरमाएं। जी हाँ, ये जाहिर है कि ये जो अकीदा है ये तो जरूरियात दीन में से है। सही। इसका इनकार करने से इस्लाम से भी खारिज हो सकता है इंसान, बल्कि यकीनी, क्योंकि ये अहम अकीदा है और इसकी वजाहत की बहुत जरूरत है। जी। आज हमें इसका टॉपिक बनाना चाहिए मजलिसों में जी। और इस तरह से, क्योंकि रजत के बारे में लोग ज्यादा नहीं, फजाइल तो बहुत जानते हैं, मौलाए कायनात के फजाइल से काफी वाकफियत है लोगों की, लेकिन इस तरह की चीजों से वाकफियत नहीं है। मतलब रजत का अकीदा, रजत का लफ्ज ही अगर हम कभी मोमिनीन के सामने बोलते हैं तो वो समझ नहीं पाते जी। कि रजत क्या है, फिर सही। उनको वजाहत करना पड़ती है। जी। इसलिए बहुत जरूरी है कि हम इसके ऊपर कॉन्फ्रेंस भी हो, इसके ऊपर मजलिसें भी पढ़ी जाए कि रजत क्या है और रजत में क्या होगा। तो रजत के मानी यही है कि वापस लाना, वापस आना। जी। रजत का मतलब ही है ये रुजू, यानी वापस आएंगे लोग। जब वापस आएंगे तो अब वापस में कौन लोग आएंगे, किस तरह के आएंगे, भाई ये तो यकीनी है कि आएंगे। तो उसमें जो हमने रिवायात पढ़ी कि आम लोग नहीं आएंगे, कुछ खास लोग, यानी जो बहुत ज्यादा ही, जो रिवायात में है, जो बहुत ज्यादा ही अच्छे नेक होंगे लोग वो उठाए जाएंगे, वो आएंगे, और जो बहुत ही ज्यादा बदकार होंगे वो उठाए जाएंगे, यानी टॉपर, सही, जो नेकियों में टॉपर होंगे और जो बुराइयों में टॉपर होंगे वही उठाए जाएंगे। सही। अब जाहिर है कि नेकियों में जो टॉपर जो हमारी नजरों में है, मसलन जनाबे जैसे सलमान फारसी जी है, मसलन जनाबे अबू दर, बेशक, मसलन जनाबे बिलाल, बेशक जनाब ये सब जो है तशरीफ लाएंगे, जी, और आइम्मा अलैहिस्सलाम, शहदाए करबला है ना, जो शहदा हैं हमारे अजीम शहदा जनाब हमजा है, इस तरह के लोग जो है वो तशरीफ लाएंगे, और बुराई बुरे लोगों में भी जो हैं वो बुरे लोग वो भी लाए जाएंगे, दुश्मनान अहले बैत भी जो सख्त सर सख्त दुश्मन थे, मसलन यजीद, मसलन शिम्र, मसलन हुरमुला, इस तरह। और यूं तो वजाहत नहीं है मैं पूरे तौर से रवायात में, मगर मैं मिसालन ये बातें बता रहा हूँ कि ये बस है कि बुरे लोग और अच्छे लोग, जो सबसे ज्यादा बुरे होंगे सबसे ज्यादा अच्छे होंगे, तो इस तरह के लोग आएंगे और ये इसलिए भी लाए जाएंगे कि अल्लाह इनसे फिर इंतकाम, क्योंकि उस वक्त शहीद मजलूम था जो शहीद हो गया, जुल्म उसने सहा, लेकिन अब चूंकि ताकत का दौर होगा और इमाम जमाना भी तशरीफ ले आएंगे तो अब इमाम जमाना ही की ताकत होगी, जुल्फिकार की ताकत होगी, लिहाजा अब एक खास मौका इन मोमिनीन को दिया जाएगा कि वो अपने दुश्मनों से बदला ले सके। बेशक बेशक और जी किबला जी, बिस्मिल्लाह कीजिए जी, अगर मजीद वजाहत करना चाहते हैं तो बिस्मिल्लाह। हाँ, तो मजीद वजाहत यही कि तो इसलिए भी हमें ये इसके ऊपर अकीदा रखना जरूरी है। बहुत से लोग कह देते हैं कि अल्लाह इंतकाम नहीं लेता, जल्दी इंतकाम नहीं लेता जी, और फला यहाँ ये हो रहा है, वहाँ वो हो रहा है, तो जबकि ये नहीं सोचना चाहिए, अल्लाह ने बहुत से मौके रखे हैं कि जिसमें इंतकाम अल्लाह लेगा,
मैं भाई बरजखी का अब दुनिया में अगर नहीं आदमी की समझ में आया कि अजाब नहीं हुआ, दुनिया में भी होता है, लेकिन अगर नहीं देख पाया इंसान तो अभी बरजख है, कयामत का मंजर है। अच्छा, उससे पहले जो है ये रजत कर दी, कयामत से पहले बरजख के दरमियानी, अब जब रजत होगी, जब रजत का जो मौका होगा उसमें इंतकाम का मौका होगा, जो जी अच्छे लोग हैं वो इंतकाम ले सकेंगे जालिमों से। जी तो ये अकीदा रखना लोगों का कि भाई अल्लाह, इसी में कुफ्र की बातें भी करने लगते हैं लोग कि अल्लाह जो है बदला नहीं ले रहा है, इतने जुल्म हो रहे हैं, ये हो रहा है, वो हो रहा है, कोरोना फैल गया और अल्लाह कुछ नहीं कर रहा है। तो इस तरह की बातें हमारे मोमिनीन को नहीं करना चाहिए जी और उनको समझना चाहिए कि नहीं, अल्लाह ने बेपनाह मौके दिए हैं, मौके रखे बेशक हैं, और इन तमाम लोगों से सब इंतकाम हो जाएगा, उसके बावजूद पर अल्लाह भी इंतकाम लेगा, और उसके लिए उन उसने कयामत में जहन्नम रखा है जो हमेशा हमेशा के लिए। कुरान की बहुत सी आयात इस बात की वजाहत भी करती हैं। जी जी किबला, जी बेशक बेशक। अगला सवाल किबला यह है कि दौरे गैबत कुबरा में हम कैसे इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम की खुशनुदी हासिल कर सकते हैं, इस पर अगर आप वजाहत फरमाएं। भाई सबसे बड़ी बात, मैंने पहले ही सवाल ये तकरीबन आपका जी था, सबसे पहले तो हम अपने को गुनाहों से बचाएं, बेशक जो भी रास्ता हो उससे हम अपने को गुनाहों में ना डालें और गुनाहों से अपने को बचाएं, और नेकियां जितनी हम अंजाम दे सकते हैं कोशिश करें, क्योंकि कुरान मजीद में भी है, इन्नल हसनात युज़हिबन सय्यिआत, सही, है बेशक ना, जी कुरान मजीद में मौजूद है कि बेशक हसनात, बेशक हसनात जो है नेकियां बुराइयों को खत्म कर देती हैं। जी तो हम नेकियां बुराइयां भी खत्म करें, लेकिन हम नेकियां ज्यादा अंजाम दें कि अपने आप बुराइयां भी खत्म हो जाएं। जी तो पहली जिम्मेदारी गैबत कुबरा में तो हमारी ये बनती है, सबसे अहम और सबसे हमारी नजर में, जी बेशक और आपकी नजर में या दूसरों की नजर में क्या हो ये हम नहीं कह सकते, लेकिन मेरी नजर में और जिसकी मैं खुद भी कोशिश करता हूँ और रिहर्सल भी करता हूं कि मैं अपने को कोशिश करता हूं कि कुछ नेकियां अंजाम दूं और बुराइयों से बचाऊं जी अपने को। तो ये हम तमाम लोगों से, तमाम मोमिनीन से हम ये बात कहेंगे कि लोग अपने को बुराइयों से बचाएं और नेकियां अंजाम दें, और कोई भी छोटी सी नेकी भी करें तो उसको बहुत बड़ा ना समझें, और लेकिन अगर कोई छोटा सा गुनाह करें उसको बहुत बड़ा समझें, ताकि छोटी अगर अपनी नेकी को छोटा समझेंगे तो मजीद नेकियां करेंगे, और गुनाह को अगर बड़ा समझेंगे तो कोशिश करेंगे कि गुनाह छूटे, अरे इतना बड़ा मैंने गुनाह कर दिया। तो ये सबसे बड़ी पहली जिम्मेदारी है। दूसरी जिम्मेदारी ये कि हम नमाज के पाबंद, जी क्योंकि जुहूर जो है का एक वक्त मुय्यन है, और हम अगर नमाज पढ़ रहे होंगे तो वक्त के अगर हम पाबंद होंगे जी तो हम इमाम के जुहूर की आवाज पे भी लबैक कह सकेंगे। बेशक नमाज की वक्त की पाबंदी बहुत जरूरी है कि जब भी आवाज आए अजान की तो हम आमादा हो जाएं, सारे काम छोड़ दें और इमाम के लिए आमादा हो जाएं। खुद सूरह जुमा की जो दूसरी आयत है जी वो दूसरी नहीं बल्कि जिसमें यह है के जो पुकारा जाएगा इज़ा नूदिया लिस्सलाते लिस्सलात मिन में यौमिल यौमिल जुमा, जुमात फसअउ इला ज़िक्रिल्लाह। हाँ एक तफसीर में मैंने देखा जुमा खुद इमाम ज़माना का नाम जी है ना, अगर इस तरह से एक तफसीर बातिनी में, जी तफसीर ज़ाहिरी तो नमाज जुमा की है, जी तफसीर बातिनी में है कि इमाम ज़माना का नाम जुमा है, जी यानी जब इमाम की तरफ से पुकारा जाए तो फसअउ इला ज़िक्रिल्लाह, तो फौरन जिक्र भी इमाम ज़माना के नामों में से एक नाम है, और आइम्मा को भी जिक्र कहा गया है। जी तो कहने का मकसद है कि हम पाबंद बने बेशक इस्लाम के, और खास तौर से नमाज के, 5 वक्त नमाज के पाबंद हो, ये भी हमें, हमारी बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। बेशक तीसरी जिम्मेदारी ये है कि हम अपने इमाम को सलामती के लिए सदका निकालें उनकी तरफ से जी और उनको पुकारें, और ये जो या साहेब जमान यमन हसन अलस्करी अज्जिल अला ज़ुहूरिक, ये जो दुआएं की जाती हैं इसमें बड़ा असर होता है नमाज के बाद, तो इस ये जो है विर्द करें इसका कम से कम 3 मरतबा। जी
जी कुछ इंटरनेट का मसला है, इंशाल्लाह कोशिश करते हैं मौलाना साहब से कि दोबारा उनसे रابطہ हो सके और मज़ीद उनके इत्तेलात और इल्म से इस्तेफादा कर सकें। जी ज़ाहिरन कुछ ज़्यादा ही मसला है इंटरनेट का। चलो इंशाल्लाह वलअज़ीज़ कोशिश करते हैं कि उसी सिलसिले में हम जो गुफ्तगू कर रहे थे कि हज़रत इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम के ग़ैबत के ऊपर जो एक इश्काल मुखालिफीन का है वो जी इंशाल्लाह इस पर मज़ीद फिर गुफ्तगू करते रहेंगे। अभी मौलाना साहब दोबारा मौजूद हैं, इंशाल्लाह उनसे मज़ीद इस्तेफादा करते हैं। जी क़िबला बिस्मिल्लाह। जी बताइए, आप ये सवाल जो कर रहे थे आप दूसरा। जी किबला, हाँ ये सवाल तो किबला जो आपके उसमें था, जो बीच बीच में हम ऐसी चूंकि बोलना भी पड़ता है इसमें, तो सवाल ये था कि मुखालिफिन का ये इश्काल है कि जाहिर है कि इमाम ने क्यों मसलन गैबत इख्तियार की, और अगर गैबत इख्तियार किया तो क्या ये खौफ की वजह से इख्तियार की है। तो अगर आप भी इसमें किबला अपनी राय देना चाहें तो बिस्मिल्ला कीजिए, बेहतर है। सबसे बड़ी बात, इमाम ने खुद गैबत इख्तियार नहीं की, ये तो अल्लाह ने की है बेशक ना? जी इमाम का इस सिलसिले में, इमाम का यहाँ पे मैं ये तो नहीं कहता इख्तियार, लेकिन ये कि ये इख्तियार सिर्फ अल्लाह के पास है। बेशक गैबत का भी इख्तियार उसी के पास है और ज़ुहूर का भी इख्तियार उसी के पास है। इमाम ने खुद इसकी वजाहत भी फरमाई बेशक बेशक है ना, कि जी ये तो अल्लाह ने अपनी आखिरी नुमाइंदगी को बाकी रखने के लिए कि वो कत्ल ना हो जाए, शहीद ना हो जाए, लिहाजा वो बाकी रखा है। मसलहत इलाही है इसमें, जी इसमें इंसान कुछ नहीं कह सकता। बेशक अब मुखालिफिन का जो जवाब है, अब मुखालिफिन को कैसे हम राजी करें इस सिलसिले में, तो जी सबसे बड़ी बात अल्लाह की मसलहत है, अल्लाह की मसलहत के आगे कुछ नहीं। और बेशक जो खौफ, जाहिर है कि हमारे अइम्मा को कभी खौफ ही नहीं हुआ, बेशक ला खौफ, हाँ, यानी इन्ना औलिया अल्लाह, ला खौफ़ुन क्या है वो, एक अलैहिम, आयत है। इन्ना इन्ना अवलिया हाँ अल्लाह ला खौफ़ुन हाँ अलैहिम वला हुम यहज़नून। जी तो ये हमारे, ये जाहिर है कि औलिया है, ये आम औलिया के लिए कहा जा रहा है। तो हमारे तो आइम्मा तो खास औलिया है, तो बेशक ना उनके ऊपर खौफ तारी होता है। ये कुरान की आयत है, ये इससे हम दुश्मन को राजी कर सकते हैं इस बात से, और ना उनके ऊपर हुज़्न तारी होता है। बेशक तो खौफ की बिना पे तो ये है ही नहीं कि बेशक गैबत इख्तियार कर ली है सर ना, जी किबला और लिहाजा मसलहत खास तौर से। जी किबला जो सवालात आपके खिदमत में हमने पेश करने थे वो तो पेश कर लिए, बल्कि कुछ ज़्यादा ही पेश कर लिए। तो आखिर में किबला, अगर आप उम्मत मुस्लिमा को इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम के उनवान से कोई पैगाम देना चाहे तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम टीवी के ज़रिए से किबला आपकी खिदमत में हाज़िर हैं, बिस्मिल्लाह कीजिए। देखिए, हमारा क्या पैगाम होगा, मैं एक छोटा सा आदमी, मौला मैं क्या सलामत पैगाम दे सकता हूँ आप ऐसी ऐसे मकाम पे बैठे हुए हैं। बहरहाल मैं कहूँगा कि हम इमाम की नियाबत में हम अमल अंजाम दें तो इमाम की खुशनुदी के लिए बहुत अच्छा होगा। मिसाल के तौर पे अगर हम उमरा करने गए तो अपना उमरा कर लिया, वहाँ ठहर नहीं है, तो एक इमाम की नियाबत में भी उमरा कर लें। मिसाल के तौर पे ज़्यारत करने गए, इमाम तो खुद ज़्यारत पे आते ही हैं, तो अपने इमाम की तरफ से भी एक ज़्यारत कर लें, तो इससे हमें लगता है कि इमाम हमारे काफ़ी खुश होंगे हमारे इस अमल से। बेशक एक तो ये पैगाम है, दूसरे ये कि इमाम की तरफ से सदका ज़रूर दें। हालांकि इमाम को खुद ज़रूरत नहीं है इन सब चीज़ों की, बेशक लेकिन ये कि हमें उनसे उनकी उनसीयत लेने के लिए, जी उनसे मोहब्बत बरकरार रखने के लिए हमें बहरहाल कुछ अमल तो करना ही है, बेशक लिहाजा उसमें हम उनके लिए सफा निकालें। और ये कि कोशिश करें कि हम तो अपने इमाम को कहते हैं कि हमारे हैं, कभी इमाम भी तो कहें कि यह हमारा है। सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह बेशक बेशक हाँ, इस तरह की कैफियत हम अपने अमल में पैदा करें कि हमारा इमाम खुद पुकार के गए कि ये देखो हमारा जा रहा है। सुबहान अल्लाह आपके हम शुक्रगुजार हैं कि आपने हमें मौका दिया, और हम आपसे एक खास दुआ भी करेंगे कि हम सलाम काफ़ी अरसा हो गया, वैसे तो मैं कई मरतबा ज्यारत
से मुशर्रफ हो चुका हूँ, लेकिन इधर कई साल से नहीं जा पाया, तो बहुत तकलीफ है जी कि अभी तक मैं ज्यारत क्यों नहीं जा पाया, क्या वजह है, कौन से गुनाह हो गए। लिहाजा आप जरूर कह के ये कि इस अपने नौकर को मौला फिर बुला लीजिए। इंशाल्लाह इंशाल्लाह किबला, अभी हम भी आपके नहायत ही शुक्रगुजार है कि आप नहायत ही थकावट की वजह से, ज़ाहिर है आप सफ़र से भी आए थे, लेकिन उसके बावजूद भी चूंकि बरनामा और ये प्रोग्राम जो हमारा है वो लाइव था तो हमने आपको ज़हमत दी, नहायत आपके शुक्रगुजार है और नहायत ही आपके ममनून व मशकूर हैं। और करबलाए मुकद्दसा में किबला आपके लिए नायब ज़ियारा है, इंशाल्लाहुल अज़ीज़ आप हतमन इंशाल्लाहुल अज़ीज़ करबलाए मुकद्दसा में तशरीफ़ लाएँगे और मौला हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और हज़रत मौला अब्बास अलैहिस्सलाम के इंशाल्लाह ज़ियारत से हतमन मुशर्रफ़ होंगे। हम आपके लिए दुआगो हैं। खुदा सलामत रखे और हमेशा खुश रखे, तरक्की दे परवरदिगार। इंशाल्लाह शुक्रिया, खुदा इल्तिमास खुदा दुआ, हाफिज, खुदा हाफिज, खुदा हाफिज। जी ये थे हमारे साथ आली जनाब मौलाना सैयद अबू इफ्तिखार जैदी साहब लखनऊ से, और अच्छी गुफ्तगू इन्होंने फरमाई बहुत ही अच्छे तरीके से। हालांकि मौलाना की कुछ जिसको कहा जाए, जाहिर है हम इंसान हैं और थकावट हो सकती है, यही तो वजह है कि खुदा ने इंसान को अशरफुल मखलूकात बनाया और फरिश्तों पर उनको फजीलत दी, क्योंकि हमें थकावट होती है, हमें भूख है, प्यास है, और उसके अलावा दूसरे बहुत से मवारद जो कि हमारे साथ पेश आते हैं। तो मौलाना की दी जाहिर है कि थके हुए भी थे, लेकिन हमने बहरहाल इसरार किया और कहा कि आप इंशाल्लाह तशरीफ़ ले आएँ, तो जितना हो सके गुफ्तगू का सिलसिला जारी रखेंगे। तो अल्हम्दुलिल्लाह तशरीफ़ लाए और इनके इतलात और इलम से हमने इस्तिफादा किया। तो एक जो बहस हमारी इब्तदाई प्रोग्राम में हमने शुरू कर ली थी कि मुखालिफीन एक तरीके से गुफ्तगू करते हैं, फरमाते हैं, कहते हैं कि इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम ने खौफ की वजह से गैबत इख्तियार कर ली। तो इसमें जो एक तो मैं पहले से अर्ज़ कर चुका हूँ कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम वाला वाक़िया जो कि अनबिया में से हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, और वो ज़ाहिर है कि जाते हैं और एक अरसे के लिए वो लोगों के नज़रों से ओझल हो जाते हैं, गायब हो जाते हैं। तो एक तो ये यानी ये पुराने जिसको कहा जाए कि अनबिया का शेवा रहा, अनबिया की सुन्नत रही, और दूसरी तरफ से जो सुन्नत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिही है, और अगर इसको देख लिया जाए तो सबसे पहले हज़रत की जो जो पहले सबसे पहले शेब इब्ने अबी तालिब, शेब अबी तालिब में जाना, जो कि वहाँ पर कैफियत इस कदर थी कि अब इसके बारे में मैं ये नहीं कि ये लोगों के लिए है, नऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक, हम कोई इश्काल वारद कर रहे हैं, हमारी वो नहीं, बल्कि ये सिलसिला ही एक है, यानी सुन्नत जद के ऊपर हज़रत इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम अमल फरमा रहे हैं। जो जो उनकी जद की सुन्नत है वो हज़रत की सुन्नत है। तो ये कोई खौफ उस माने में नहीं होता जिस माने में एक हम आम इंसान घबराते हैं और डरते हैं मौत से, ये वो वाली चीज़ मशीयत खुदा होती है। ये मशीयत खुदा को जो लफ्ज़ इसके लिए वो इस्तेमाल हुआ है यहाँ पे वो है खौफ, लेकिन ये वो खौफ वो नहीं है जो आम हालात में हम जाके मौत से डरते हैं, भागते हैं और ये करते हैं, ये इस किस्म का खौफ नहीं होता, बल्कि ये खौफ कुछ इस तरीके का खौफ है कि ये मशीयत इलाही है और ये सुन्नत है, यही सुन्नत है। तो हज़रत सबसे पहले यानी शेबे अभी अभी तालिब में यानी वहाँ पे जाना और वहाँ पे सख्तियाँ गुजारना, तो लोगों के उससे खुद शहर मक्का को तर्क कर देना, और दूसरी दफ़ा हिजरत जो कि मक्का से मदीना की तरफ हिजरत हुई है, ये एक चीज़ है। तो अब हम उनसे ये पूछना चाह रहे हैं कि अगर आप कम से कम अपने आप को मुसलमान तो कहते हैं कि हम मुसलमान हैं, तो अगर मुसलमान है तो हज़रत इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम की गैबत के ऊपर जो इश्काल आप वारद कर रहे हैं वो आपकी ये इतनी ये नादानी जो है वो हज़रत ख़तीम मरतबत सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि के उस पर भी जा रही है, चूँकि ये तो सुन्नत उनकी जद की सुन्नत है, वो करते रहेंगे,
वो तो करते रहेंगे, उन्होंने ये करना है कि, और गोया इन इनकी जो सुन्नतें हैं वो हमारे लिए एक एक सबक है, एक दर्स है कि हम भी गोया यही काम कर सकते हैं। और वो ये है कि जब हमारे ऊपर खौफ का आलम है तो हम हिजरत कर सकते हैं, जगह से जा सकते हैं, अपने वतन को छोड़ सकते हैं। हमारे जान को ख़तरा है, हमारे नामूस को ख़तरा है, हमारे माल को ख़तरा है, तो हम उस इलाके को छोड़ के किसी दूसरी जगह में चले जाएं। तो ये एक ये वो चीज़ें होती है जो कि सुन्नतें होती है, और इसी के ऊपर तो हमने ज़िंदगी गुजारनी है। यही हमारी ज़िंदगी का सरमश्क और नमूना है कि हमने किस तरीके से अपनी ज़िंदगी को गुजारना है। और इस हदीस में जो कि पहले हमने इशारा कर लिया था कि हज़रत इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि छः अनबिया की छः वो खसलात और वो अलामात जो उन छः अनबिया में से थी, एक जो है वो छः के छः हज़रत इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम में वो मौजूद है, और उसमें से एक जो है वो है, एक तो हमने बहरहाल पेश कर लिया, और एक जो है वो है हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की। चूँकि जिस तरीके से हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की जो विलादत हुई थी, और वो विलादत भी एक तरीके से चूँकि मख्फी हालत में थी, तो ये मख्फी हालत में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की जो जिस तरीके से उनकी विलादत है, अगर हज़रत को भी देख ले तो सामर्रा में सिर्फ वो मखसूस लोगों को पता था कि इमाम जो है हज़रत इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम के फ़र्जंद हज़रत इमाम महदी अलैहिस्सलाम ज़हूर कर चुके हैं, यानी उनकी विलादत हो चुकी है। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से उनकी ये शबाहत रही। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से जो शबाहत थी वो शबाहत यानी खौफ की शबाहत थी, जिसको आम लफ्ज़ों में खौफ और मशीयत इलाही में खौफ, इसमें फ़र्क होता है। तो एक वो, और दूसरी जो है वो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की जो नस्बत और जो जो नस्बत उसमें पाई जा रही है वो यानी जो उनकी विलादत है वो पिनहानी किस्म की विलादत है। और तीसरी चीज़ उनके पास जो हज़रत इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम की जो शबाहत है वो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के साथ है, और वो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के साथ वो है तूल उमर, नहायत ही ज़्यादा ज़िंदगी, तूलानी हयात, तूलानी ज़िंदगी। जिस तरीके से चूंकि रिवायात में जो मिलता है कि तकरीबन हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की जो ज़िंदगी थी और जो हयात थी उसमें तकरीबन 950 साल फ़कत वो तबलीग में गुजार चुके थे। 950 साल, ये बहुत बड़ी चीज़ होती है, 950 साल ज़िंदगी ये गुजारना। अब यहाँ पर वो चीज़ भी हमारे लिए वाज़े हो रही है कि जो लोग तूल हयात हज़रत इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम के ऊपर इश्काल करते हैं और कहते हैं कि इतनी, क्या ये मुमकिन है कि एक इंसान इतने अरसे तक जाके ज़िंदा रह सके, तो यहाँ पर यही उनके लिए हम पेश कर देते हैं कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की जो उम्र मुबारक थी वो तकरीबन 950 साल, तो वो फ़कत तबलीग कर चुके थे, और उसके बाद उलमा लिखते हैं कि उनकी ज़िंदगी जो थी वो बहुत ही ज़्यादा थी, यानी ये जो नबूवत के 950 साल है उससे पहले भी उसकी बहुत सारी ज़िंदगी थी। तो ये यानी कई हज़ार, हो सकता है कि कई हज़ार साल उनकी ज़िंदगी हो। तो इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम की भी हज़रत नूह अलैहिस्सलाम से शबाहत है, और यही दलीलें हैं कि जो नहायत ही मुहकम है। और अगर अहले फ़िक्र है, अहले गौर है, अहले तफक्कुर है, तो वो इंशाअल्लाह अज़ीज़ इन मसाइल को बड़ी दकीक तरीके से समझ सकता है। तो बहरहाल दौरे ग़ैबत कुबरा में जो सबसे अजीम अमल है वो है दुआ, और आखिर में वही दुआ करते हैं जो हमेशा हमें करनी चाहिए। अल्लाहुम्मा अज्जिल लिवलीयकल फ़रज।